हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू रिनस रीजन। इस वीडियो में हम बात करेंगे विल्यू ईवर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। जब कभी हम ये कहते हैं कि क्या आप कभी ऐसा करेंगे, क्या आप कभी वहाँ जाएंगे, क्या आप कभी एक अच्छे व्यक्ति बनेंगे, इस तरह के वाक्यों को इंग्लिश में बोलने के लिए हम विल्यू ईवर का यूज करते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। क्या आप कभी धारा प्रवाह इंग्लिश बोलेंगे? विल्यू ईवर स्पीक इंग्लिश फ्लुएंटली? क्या आप कभी मुझे भूल पाएंगे? Will you ever be able to forget me? क्या आप कभी एक सफल व्यक्ति कहलाएंगे? Will you ever be called a successful person? क्या आप कभी विदेश जाएंगे? Will you ever go abroad? क्या आप कभी अपनी नौकरी बदलेंगे? Will you ever change your job? क्या आप कभी एक नई भाषा सीखेंगे? Will you ever learn a new language? क्या आप कभी अपनी गलतियों को सुधार पाएंगे? Will you ever correct your mistakes? क्या आप कभी अपना लक्ष्य प्राप्त कर पाएंगे? Will you ever achieve your goal? क्या आप कभी अपने सपनों को साकार कर पाएंगे? Will you ever be able to make your dreams come true? क्या आप कभी विदेश में नौकरी कर पाएंगे? Will you ever do the job in abroad? क्या आप कभी इस खेल को जीत पाएंगे? Will you ever win this game? क्या आप कभी कार चला पाएंगे? Will you ever drive the car? क्या आप कभी अपने बेटे को डॉक्टर बना पाएंगे? Will you ever be able to get your son to be a doctor? क्या आप कभी एक अमीर व्यक्ति बन पाएंगे? Will you ever be a rich person? क्या आप कभी एक अच्छे शिक्षक बन पाएंगे? Will you ever be a good teacher? क्या आप इस प्रकार का सूर्यास्त फिर कभी देख पाएंगे? Will you ever see this type of sunset again? क्या आप फिर कभी वहाँ जा पाएंगे? Will you ever go there again? क्या आप फिर कभी उससे मिल पाएंगे? Will you ever meet her again? क्या आप फिर कभी उसके घर जाने की कोशिश करेंगे? Will you ever try to go to her home again? क्या आप कभी फिर से क्लास बंक करने की कोशिश करेंगे? Will you ever try to bunk off the class again? यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। टिल देन गुड बाय।